हेलो गाइस, आज मैं बात करने वाला हूँ हुंडई क्रेटा में जो एक टाइमिंग का प्रॉब्लम था। कस्टमर को लग रहा था कि इसमें टाइमिंग का प्रॉब्लम है, टाइमिंग से आवाज़ है। इसमें टाइमिंग से रिलेटेड बहुत सारा इंजन का भी काम हो चुका है। और ये आप मैं आवाज़ एक सुनाने जा रहा हूँ कि आप देखिए गाड़ी स्टार्ट हुई, ये देखिए 6 सेकेंड तक, मात्र 5-6 सेकेंड तक ये आवाज़ रहती है। उसके बाद देखिए आवाज़ नॉर्मल हो गई है। ये कस्टमर का कंप्लेन है कि जब मैं मॉर्निंग में स्टार्ट करता हूँ तो ये आवाज़ रहती है 5-6 सेकंड के लिए, उसके बाद आवाज़ ख़त्म हो जाती है। तो ये कस्टमर का कंप्लेन था। जब ये गाड़ी हमारे पास आई तो इसको मैंने चेक किया तो पता चला कि इसका इंजन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। इसका मेन था कि टाइमिंग का जो एडजस्टर है, जिसे टेंशनर कहते हैं, आप ये सुन सकते हैं। ये देखिए टेंशनर में ये आवाज़ कर रही है। ये टेंशनर की आवाज़ के कारण ये फर्स्ट टाइम बहुत आवाज़ कर रही थी। मैं आपको ठीक गाड़ी का आवाज़ जो है वो सुनाता हूँ पहले। ये देखिए मैं दूसरी क्रेटा गाड़ी है तो इसका मैं आवाज़ सुना रहा हूँ। देखिए इसमें कुछ भी आवाज़ नहीं है।